कोई भी भाई ऑनलाइन मंगवाएगा 10 किलो दूध की 11 किलो की अपनी गारंटी है। हाँ, आज इस कंडीशन में बता रहा हूँ जी, छर्रा पपैया डॉक्कल हो हर 110 फैस की फुल गारंटी। बहुत बढ़िया। संदीप सेकंड टाइम में है, सेकंड टाइमर, ठीक है जी, आपा ने 2 टाइम चुवाई करके ली थी, घर की भैंस है उनकी, ठीक है आपा झूठ साच नहीं बोलेंगे। अपनी हाँ। डेयरी में कैमरा लग रहा है, कोई भी भाई आके इंक्वायरी कर ले कब भैंस आई थी, जी। ठीक है 12 किलो दूध तोल के लिए हाँ। ये कटिया रही, कोई भी भाई दिखा दो। आज ओरिजिनल 10वां दिन की ब्याई है, ये देखो दांत जी, भी पूरे नहीं है। 10 दिन की ब्याई हुई, नीचे ये देख फीमेल लो। काफ जो कटड़ी है आपको देखने कटी। को मिलेगी।